हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। माय नेम इज़ शिवम गर्ग और ये मेरी दूसरी वीडियो है। तो हाँ, वो मैं इफ़ेक्ट वगैरह नहीं डाल पाता हूँ। तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं दिव्य सौसारी प्रवाही के बारे में। ये भारत में निर्मित होती है और उसको पतंजलि निर्मित करता है, पतंजलि द्वारा बनाई जाती है। हम बस के आपको बारे में बताएंगे कि इसके क्या गुण हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या यूजेस हैं। सबसे पहले हम आपको इसके रुपए के बारे में बताते हैं। ये जो है 79 रुपीज़ का आता है और 250 ml। मतलब अगर आप एलोपैथी से कंपेयर करेंगे तो बहुत चीप है, क्योंकि उसके 100 ml के सिरप भी 100 रुपीज़ के ऊपर ही आएंगे। अच्छा, अब हम आपसे इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। इसके इंडिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ है यूज़फुल इन कास मतलब कफ, मतलब खांसी। कैसी भी खांसी आपको आ रही हो तो आप इसका यूज़ करके उस खांसी को दूर कर सकते हैं। कई लोगों को खांसी के संग सांस भी फूलती है, श्वास। तो उस श्वास के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। खांसी तो रोकता ही है, लेकिन श्वास में भी फ़ायदा करता है। और कॉमन कोल्ड, अगर आपको जुकाम भी है उसके संग, तो उसमें भी ये कारगर है। आप सेम टाइम पे इन तीनों चीज़ों को एक साथ सही कर सकते हैं इसको ले करके। इसमें इसके डोज के बारे में जो बताया गया है वो कहा गया है 10 to 15 ml, मतलब अप्रॉक्स 2 से 3 स्पून, और दिन में 2 से 3 बार। अगर आप 3 बार लेंगे तो ज़्यादा अच्छा फ़ायदा करता है और बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। दूसरा, ये आयुर्वेदिक है तो इसमें साइड इफ़ेक्ट होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, मतलब बिल्कुल ही कम हो जाते हैं। होते ही नहीं है वैसे तो, बट 1% आप मान के भी चलो, लेकिन इसमें नहीं होते हैं। तो ये पतंजलि द्वारा बनाया गया सबसे अच्छा उत्पाद मुझे लगता है, जिसको आप किसी भी पतंजलि स्टोर से बाय कर सकते हैं। और ये आपके पतंजलि चिकित्सालय हाथी मंदिर वाली गली में भी उपलब्ध है, जिसको आप जा कर के वहाँ से बाय कर सकते हैं। धन्यवाद, थैंक यू, नमस्ते। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। माय नेम इज़ शिवम गर्ग और ये मेरी दूसरी वीडियो है। तो हाँ, वो मैं इफ़ेक्ट वगैरह